फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। जैसे कि आज का मेरा एक टॉपिक है। आज मैं खांसी मतलब कफ़। कफ़ ये होता है, कफ़ क्यों होता है, किस किस कारण से कफ़ होता है और कितने टाइप का कफ़ होता है होता है। कभी कभी हम कफ़ खांसी आता है, खांसते हैं तो कितने टाइप का होता है और वो खांसी क्यों आता है। आप लोग कभी सोचे नहीं होंगे क्यों आता है, खांसी आने का क्या क्या कारण हो सकता है, क्यों आता है। इसके बारे में हम आज आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, ठीक है। तो जो कफ़ होता है, कफ़ इंग्लिश में बोलते हैं उसको, खांसी हिंदी में, ठीक है। तो कफ़ होता है वो गले में ले और लंग्स की इन्फेक्शन के कारण, मतलब गला और लंग्स। गला होता है गर्दन और फेफड़ा लंग्स, ठीक है। ये दोनों मतलब कनेक्ट रहता है ना। इसमें इन्फेक्शन जब होता है ना, कोई भी इन्फेक्शन होता है, उस इन्फेक्शन के कारण उत्पन्न होता है, या अपने मैंने कोई डिसीज़ ना होकर यह होता है ना, ये अपने में कोई डिसीज़ नहीं होता, मतलब कोई भी बीमारी ये खुद का बीमारी नहीं होता है, वह दूसरा डिसीज़ का सिम्टम होता है। मतलब कोई भी हमारे बॉडी में डिसीज़ होता है, जैसे हमारे लंग्स में कोई डिसीज़ होता है, कोई बीमारी होता है लंग्स में, फेफड़ा में, तो उसका वो एक कॉज है, सिम्टम है, जो शो करता है कि हमारे लंग्स में ये बीमारी हो रहा है, ऐसा हो रहा है, इसलिए वो सिम्टम शो करता है। इसलिए मैं बता दे रहा हूँ किस किस सिम्टम में ये मतलब कि कफिंग होता है। पहले तो मैं इसको हिंदी में भी और इंग्लिश में दोनों बता दूंगा, क्योंकि हिंदी में भी क्या उसको बोलते हैं, फिर से हिंदी में क्या बोलते हैं, ठीक है। एक टॉन्सिल, टॉन्सिल की वजह से भी कफिंग होता है। टॉन्सिल को हिंदी में बोलते हैं गिल्टियों में सूजन। गिल्टी होता है, उसमें सूजन हो जाता है, तो उसकी वजह से होता है हमें कफिंग। उसके बाद स्ट्रेप थ्रोट होता है, मतलब ख़राब गला। गला ख़राब होने की वजह से भी ऐसे आ जाता है, कभी कभी हो जाता है। हाँ, आमतौर पर ठंडी वंडी लगता जाता है, इन सब की वजह से भी कभी कभी हो जाता है। उसका कॉमन कोल्ड आता है, सर्दी जुकाम, कभी कभी सर्दी जुकाम हो जाता है, उसकी वजह से भी खांसी आता है, कफिंग होता है, ठीक है। और उसके बाद कभी कभी होता है ये कि कभी कभी लेरिंजाइटिस हो जाता है। उसके बाद कभी कभी वायरल इन्फेक्शन के कारण भी होता है। वायरल इन्फेक्शन जैसे कि चिकन पॉक्स, कभी कभी चिकन पॉक्स होता है। शायद आप लोग चिकन पॉक्स नहीं समझते होंगे, मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में चिकन पॉक्स इन सब के बारे में भी कभी बता दूंगा, ठीक है। चिकन पॉक्स क्या होता है, उसकी वजह से हो जाता है। और फिर और मोनोन्यूक्लोसिस आदि इन सब की वजह से होता है। और भी इसका कॉज है वूपिंग कॉफ, मतलब कि काली खांसी। काली खांसी की वजह से, या कुकर खांसी भी उसको बोलते हैं, इनकी वजह से होता है। ये एलर्जी की वजह से, कभी कभी एलर्जी हमारे बॉडी में हो जाता है, तो उस एलर्जी की वजह से कफिंग होता है। और कभी कभी अस्थमा एक बीमारी है, उसकी वजह से कभी कभी दमा, उसको बोलते हैं दमा की बीमारी, तो उसकी वजह से हमें कफिंग होता रहता है। तो ये उसके बाद क्रोनरी ब्रोंकाइटिस हो जाता है, पुराना मैना श्वसन शोधन इसको बोलते हैं, ठीक है। इसकी वजह से क्रोनिक ब्रोंकाइटिस की वजह से फिर हमें कफिंग होता है। ट्यूबरकुलोसिस मतलब टीबी होता है, अगर किसी का भी टीबी होता है तो उसकी भी कफिंग आता है, टीबी की वजह से भी कफिंग होता है। और निमोनिया भी एक सिम्टम है, ठीक है। निमोनिया की वजह से भी, जब निमोनिया भी होता है ना, निमोनिया में भी कफिंग होता है। कफिंग के साथ साथ कभी कभी ब्लड भी आता है, तो निमोनिया टीबी में भी ऐसा होता रहता है। तो ये सब कॉज है इसका। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ कफिंग, मतलब खांसी कितने टाइप के होते हैं। तो ये आमतौर पे 3 प्रकार के होते हैं, 3 टाइप का होते हैं खांसी। पहला होता है ड्राई कफिंग, मतलब कि सूखी खांसी। दूसरा होता है मॉइस्ट कफिंग, मतलब कि बलगम वाली खांसी, जब खांसी आता है उसके साथ साथ बलगम आता है। तो ये एक खांसी होता है। एक ड्राई जो कफिंग होता है, मतलब सूखी खांसी, और सिर्फ खांसी आता है, उसके साथ में बलगम नहीं आता है। और तीसरा एक और होता है जो होता है हुपिंग कफ, मतलब कि काली खांसी, इसके दौरे के रूप में आने वाली खांसी, कभी कभी दौरे के रूप में आती है खांसी, इसको बोलते हैं वूपिंग कफिंग, ठीक है। ये 3 प्रकार के होते हैं। इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में मैं ये तीनों प्रकार का जो होता है, ये तीनों प्रकार का कैसा कैसा होता है, ड्राई में क्या क्या होता है, क्यों ड्राई कफिंग होता है, क्यों मॉइस्ट कफिंग होता है, क्यों वूपिंग कफिंग होता है, इन सब के बारे में डिटेल बताऊंगा। और कुछ मेडिसिन के भी बारे में बात करेंगे, कॉमन मेडिसिन जो नॉर्मल है उसके बारे में बात करेंगे। ऐसे तो मेडिसिन डॉक्टर से कांटेक्ट करने के बाद ही चलाना चाहिए, मेडिसिन अच्छा रहता है, बट नॉर्मल दवा कुछ बता देंगे इसमें भी। आप लोग लाइक सब्सक्राइब कमेंट करें, कोई भी प्रॉब्लम हो, कुछ भी डाउट हो कमेंट करें, ठीक है। मैं बिल्कुल जब भी टाइम मिलेगा मैं रिप्लाई करूँगा, ठीक है। और प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू सो मच।